एक छोटे से गांव में आरव नाम का एक युवक रहता था। उसके सपने बहुत बड़े थे, लेकिन हालात हमेशा उसके खिलाफ रहते थे। घर की आर्थिक स्थिति कमजोर थी, पढ़ाई पूरी करने के लिए पैसे नहीं थे, और नौकरी की तलाश में भी उसे बार-बार असफलता मिल रही थी। हर नई कोशिश के बाद उसे सिर्फ निराशा ही हाथ लगती। धीरे-धीरे उसे लगने लगा कि शायद किस्मत ने उसके लिए कुछ अच्छा लिखा ही नहीं है। एक दिन शहर से लौटते समय वह बहुत उदास था। रास्ते में उसे एक प्राचीन शिव मंदिर दिखाई दिया। मंदिर से डमरू की मधुर ध्वनि और हर हर महादेव का जयघोष सुनाई दे रहा था। न जाने क्यों वह मंदिर के अंदर चला गया। वहां एक वृद्ध साधु बैठे थे। उन्होंने आरव की आंखों में छिपा दर्द पहचान लिया। साधु मुस्कुराए और बोले, बेटा, जब इंसान की शक्ति खत्म हो जाती है, तब महाकाल की कृपा शुरू होती है। यह बात आरव के दिल में उतर गई। उस दिन से उसने हर सुबह महाकाल का स्मरण करना शुरू कर दिया। वह मंदिर जाने लगा, ध्यान करने लगा और अपने लक्ष्य के लिए पहले से ज्यादा मेहनत करने लगा। धीरे-धीरे उसके अंदर एक नई ऊर्जा जागने लगी। जो काम पहले उसे असंभव लगते थे, अब वह पूरे आत्मविश्वास से करने लगा। कई महीनों बाद एक बड़ी कंपनी में नौकरी के लिए इंटरव्यू था। हजारों उम्मीदवार थे और केवल कुछ लोगों का चयन होना था। आरव ने पूरी मेहनत की थी, लेकिन फिर भी उसे विश्वास नहीं था कि उसका चयन होगा। इंटरव्यू वाले दिन उसने महाकाल के सामने हाथ जोड़कर कहा, प्रभु, मैं अपना कर्म कर चुका हूं। अब सब आपकी कृपा पर छोड़ता हूं। कुछ दिनों बाद परिणाम आया। हजारों उम्मीदवारों में से आरव का चयन हो गया था। उसकी आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। उसने आसमान की ओर देखकर कहा, महाकाल, जहां मुझे सिर्फ दीवारें दिखाई देती थीं, वहां आपने रास्ते बना दिए। समय बीतता गया। नौकरी मिली, परिवार की स्थिति सुधरी और उसके सपने पूरे होने लगे। एक दिन किसी ने उससे पूछा, तुम्हारी सफलता का राज क्या है? आरव मुस्कुराया और बोला, मेहनत मेरी थी, लेकिन रास्ते महाकाल ने बनाए। जब उनकी कृपा हो, तो नामुमकिन भी मुमकिन लगने लगता है। उस दिन उसे समझ आया कि चमत्कार हमेशा आसमान से नहीं उतरते। कभी-कभी महाकाल हमारी सोच बदल देते हैं, और वही बदली हुई सोच नामुमकिन को मुमकिन बना देती है। संदेश: जब विश्वास अडिग हो, कर्म सच्चे हों और महाकाल की कृपा साथ हो, तो हर कठिन राह आसान बन जाती है। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल।